जय हिंद। तो आज हम बात करेंगे एस्कोरिल प्लस एक्सपेक्टोरेंट के बारे में, इसके कंपोजिशन के बारे में, इसके यूजेस के बारे में। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। बट शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज़ यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। इसके कंपोजिशन की बात करें तो आप देख सकते हैं कि ईच 5 ml कंटेन टर्ब्यूटालिन 1.25 mg, ब्रोमोहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड 2 mg, गौफेंसिन 50 mg, मेंथॉल 0.5 mg और फ्लेवर्ड सिरप बेस होता है इसमें। अब बात करें कि इसको कौन मैन्युफैक्चर करता है, तो इसको मैन्युफैक्चर करता है ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल, जो कि एक बहुत ही अच्छी कंपनी है और बहुत अच्छे प्रोडक्ट भी इसके मार्केट में अवेलेबल है। अब बात करें इसके यूजेस की, तो इसका यूज़ किया जाता है जब कफ होता है, खांसी में होता है, और खांसी भी बलगम वाली जो होती है उसको ट्रीट करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। जैसे कि बलगम वाली खांसी या गीली खांसी कहते हैं, और ये सूखी खांसी में उतनी असरदार नहीं होती है, बट गीली खांसी के लिए बहुत अच्छी होती है, मतलब बलगम वाली खांसी के लिए। और रनी नोज़ जब नाक बहती है उसमें यूज़ किया जाता है। स्नीजिंग में जब छींक वगैरह आती हैं तब यूज़ किया जाता है। इचिंग में भी इसका यूज़ किया जाता है, इचिंग मतलब खुजली। और वाटरी आइस में भी इसका यूज़ किया जाता है। अब बात करें कि इसकी कितनी मात्रा हमें लेना चाहिए, तो जो 2 से 12 ईयर के बच्चे होते हैं उनके लिए 2.5 ml मेजर कर सकते हैं इसको किसी भी चीज़ से। इसमें एक ढक्कन आता है, उसमें मेज़रमेंट लिखा होता है 5 से 10 ml तक का, तो आप 5 ml 3 टाइम देना चाहिए। और जो अबव 12 ईयर हैं उनके लिए 5 ml आप 5 ml 3 टाइम्स देना चाहिए। और एक प्रिकॉशन थोड़ा सा रखना चाहिए कि जब आप इसको यूज़ करें तो कृपया इसको सेक कर लें। तो सेक करने से क्या होगा, जो भी इसमें जो भी इंग्रेडिएंट है वो अच्छे से मिक्स हो जाएंगे और आपको इसको प्रॉपर इफ़ेक्ट मिलेगा। अब बात करते हैं कि इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। इसके साइड इफ़ेक्ट्स वैसे तो ऐसा सच देखने को नहीं मिलते हैं, बट कभी कभी वोमिटिंग, डायरिया, जीआई अपसेट, स्टमक पेन, एलर्जिक रिएक्शन, डिजीनेस, हेडेक टाइप के सिम्टम्स, साइड इफ़ेक्ट्स दिखाई दे सकते हैं। कौन कौन से प्रिकॉशन हमें लेने चाहिए वाइल यूजिंग दिस सिरप, तो जैसे अल्कोहल के साथ तो इसको नहीं लेना चाहिए, अल्कोहल के साथ तो किसी भी मेडिसिन को नहीं लेना चाहिए। प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग में लिमिटेड डाटा अवेलेबल है। यदि आप प्रेग्नेंट हैं या ब्रेस्ट फीडिंग करते हैं तो प्लीज़ अपने डॉक्टर से कंसल्ट करिए, फिर उसके बाद इसको यूज़ करिए। अब बात करें कि लीवर और किडनी डिसीज़ में, तो लीवर और किडनी डिसीज़ में ये थोड़ी सी अनसेफ होती है। तो यदि आपको किडनी और लिवर डिसीज़ है तो प्लीज़ डॉक्टर से कंसल्ट करिए, फिर इसको यूज़ करिए। अब बात करें कि इसके इंटरेक्शंस क्या क्या है। जैसे बहुत सी दवाइयाँ बोला जाता है कि इस फूड के साथ नहीं लेना चाहिए, तो इसको भी कैफिनेटेड जो मार्केट में प्रोडक्ट होते हैं उनके साथ नहीं लेना चाहिए। जैसे कैफिनेटेड क्या हो सकता है, जैसे कि ये होते हैं, जैसे कोका कोला की जो कैन वगैरह होती हैं उनमें बहुत ज़्यादा कैफ़ीन होता है, तो कैफ़ीन के साथ इसको नहीं लेना चाहिए। अब बात करें कि इसके प्राइस के बारे में, तो आप देख सकते हैं इसका प्राइस होता है 129 रुपीज़, और ये मार्केट में किसी भी मेडिकल स्टोर पर इजीली अवेलेबल होती है। अब बात करें कि कौन कौन से अल्टरनेटिव्स हैं जो एलोपैथिक मेडिसिन नहीं लेना चाहते, तो उनके लिए है कि आप जिंजर टी ले सकते हैं, या जिंजर प्लस हनी के साथ उसको ले सकते हैं। और एक और है लौंग और जिंजर टी, आप इसके अल्टरनेटिव के से ले सकते हैं, उसमें भी बहुत अच्छा फ़ायदा होता है जिंजर टी में। थैंक यू गाइस।